الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا وقال تعالى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات أو كما قال عليه الصلاة والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بزرگان محترم روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سلیم لہو رمضان سلیمت لہو السنہ جس شخص کا رمضان المبارک کا مہینہ اگر صحیح سالم گزرا تو سال کے 11 مہینے اس کے صحیح سالم گزریں گے اس روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ اگر تمہارا صحیح سالم گزرا ہے تو رمضان کے بعد کی زندگی تمہاری صحیح سالم گزرے گی اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر رمضان کے چلے جانے کے بعد انسان کی زندگی میں تبدیلی نہ آئی رمضان تھا تو قرآن کی تلاوت تھی رمضان تھا تو نمازیں تھیں رمضان تھا تو دیگر نیکی کے کام تھے لیکن اب رمضان چلا گیا تو یہ ساری چیزیں بند ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے رمضان کی عبادتیں قبول نہیں ہوئی کیونکہ علماء نے لکھا ہے ایک نیکی کے ہو جانے کے بعد دوسرے نیکی کے کام کی توفیق مل جائے تو یہ پہلی نیکی کے قبول ہونے کی علامت ہے جسے آپ جانتے ہوں گے کہ حج مبرور مقبول حج کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علامت بیان فرمائی ہے کہ اگر ایک آدمی حج کرنے کے بعد آیا تو حج سے پہلے کی اس کی زندگی کو دیکھا جائے اور حج کر کے آنے کے بعد کی اس کی زندگی کو دیکھا جائے اگر حج سے پہلے کی اس کی زندگی گناہوں والی تھی نافرمانی والی زندگی تھی حج کرنے کے بعد اگر اس کی زندگی میں انقلاب آ گیا اس کی زندگی میں تبدیلی آ گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس کے حج کے مقبول ہونے کی علامت ہے اگر رمضان کے بعد ہمیں نمازوں کی توفیق ملی رمضان کے بعد قرآن کی تلاوت کی توفیق ملتی رہی رمضان کے بعد اللہ کی اطاعت کا ذوق اور شوق رہا تو یہ رمضان کی عبادات کے مقبول ہونے کی علامت ہے اگر رمضان کے بعد آپ کی زندگی میں انقلاب نہیں آیا تو اللہ کی ذات سے یہ ڈر اور خوف لگتا ہے کہ ہمارے رمضان کی عبادتیں قبول نہیں ہوئے اس سے معلوم ہوتا ہے حدیث واضح
इस हदीस से मालूम होता है, मगर अल्लाह की जात ये नुक्ता नवाज है, अल्लाह की जात ये नुक्ता नवाज है, यानी अल्लाह ताला छोटे अमल को देखकर अल्लाह ताला उसके लिए खैर के फैसले कर देता है। इसलिए अगर रमजान के बाद हमारी जिंदगी में इंकलाब ना आया तो समझ लेना चाहिए कि हमारे रमजान के अमाल मकबूल नहीं है। इसलिए हमें ये फिक्र की जरूरत है कि अब ये दो तीन दिन चार दिन बाकी रह गए हैं, उसके अंदर अल्लाह ताला से रमजान में की जाने वाली इबादत के कबूल होने का सवाल किया जाए कि अल्लाह रमजान में जितनी इबादतें की है अब उसको तो कबूल कर लेना, क्योंकि बुजुर्गान दीन ने और हमारे उलमा ने लिखा है कि अगर आपने फजर की नमाज पढ़ी और फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपको जोहर की नमाज के पढ़ने की तौफीक मिल गई तो आपके फजर की नमाज के मकबूल होने की अलामत कि आपकी फजर की नमाज अल्लाह की यहाँ मकबूल हो गई, इसलिए अल्लाह की तरफ से आपको ये तौफीक मिली कि आपने फजर की नमाज अदा की। तो अपने आप के अंदर तब्दीली लाने की जरूरत है। रमजान का महीना ये अपने आप को बनाने का महीना होता है, ये चार्जिंग का महीना होता है, अपने दिल को साफ करने का और अपने दिल की सर्विस का महीना होता है। अगर इस महीने के अंदर अपने आप को मजबूत कर लिया तो आइंदा 11 महीने के अंदर तुम अपने आप को अल्लाह की इताअत पर ला सकते हो। इसलिए हजरत शेख ने फजाइल हज में एक वाकिया लिखा है कि अल्लाह की जात से मायूस होने की भी जरूरत नहीं, अगर हमारे अमाल में कमी कोताही रही अल्लाह के सामने हाथ फैला लिए तो अल्लाह ताला आपके उन अमाल को कबूल कर लेगा। जैसे एक आदमी हज के अंदर गया था और हज मुकम्मल होने के बाद उसकी फिक्र उसकी कोशिश ये रही कि मेरा ये हज कबूल हुआ है या कबूल नहीं हुआ, किसी फिक्र के अंदर था कि उसकी आंख लग गई सो गया। एक फरिश्ता ख्वाब में आए, दो फरिश्ते ख्वाब में आए तो एक फरिश्ता दूसरे फरिश्ते से पूछ रहा है इस साल कितने लोगों ने हज किया, तो उसने कहा कि 6 लाख लोगों ने हज किया। फिर फरिश्ते ने पूछा कितने लोगों का हज कबूल हुआ, तो कहा कि 6 लोगों का हज कबूल हुआ। अब उसी दौरान उसकी आँख खुल गई, जैसे ही आँख खुल गई तो ये ख्वाब देखने वाला हैरान और परेशान हो गया, मैं 6 लाख में से 6 में हूँ या उन दूसरे लोगों में, मेरा हज कबूल हुआ या कबूल नहीं हुआ, इसी फिक्र के अंदर था कि फिर वो सो गया। फिर ख्वाब के अंदर फरिश्ते आए, एक ने दूसरे से पूछा कितने लोगों ने हज किए, तो कहा कि 6 लाख लोगों ने, कितने का कबूल हुआ, तो कहा कि 6 लोगों का। फिर ख्वाब देखने वाले ने पूछ लिया कि मैं किसमें से हूँ, तो कहा कि ये मत पूछ तू किसमें से है, अल्लाह ताला ने उन 6 लोगों का जो हज कबूल किया उसकी लाज और उसकी बरकत रखते हुए दूसरे लोगों के भी हज को अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया। इसलिए अल्लाह की जात से उम्मीद रखे कि अल्लाह ताला और नेक लोगों के अमाल के बदले में रमजान के अमाल को अल्लाह हमारे कबूल कर ले। अल्लाह की जात ये बड़ी वसी है, अल्लाह की रहमत ये बड़ी कुशादा है। इसलिए मेरे कहने का हासिल ये है कि अपने आप को रमजान के बाद तब्दील करने की जरूरत, इंकलाब लाने की जरूरत। हजरत थानवी अली रहमा ने अपनी किताब जजाउल आमाल में चंद ऐसे नेकी के काम लिखे हैं कि अगर उन नेकी के काम को कर लिया जाए रमजान के बाद तो और नेकी के काम की अल्लाह की तरफ से आपको तौफीक मिलेगी, और चंद ऐसे गुनाह के को शुमार किया है कि अगर उन गुनाह के कामों से इंसान अपने आप को बचा ले तो और गुनाहों से भी इंसान अपने आप को बचा सकता है। चंद नेकी के काम ऐसे हैं अगर रमजान के बाद इंसान उसको करता रहे तो अल्लाह ताला उसको नेक बना देगा, अल्लाह उसको मुत्तकी बना देगा। उसके अंदर से सबसे पहले हजरत थानवी अली रहमा ने लिखा है कि इल्म को हासिल किया जावे, उलमा की सोहबत में रहा जावे। इल्म हासिल करने से मुराद जिंदगी के जिस शोबे से आप मुंसलिक हो, आप ताजिर हैं तो तिजारत का आपके पास इल्म होना चाहिए, आप मुदर्रिस हैं तो तदरीस का आपके पास इल्म होना चाहिए, आप अगर खेतीबाड़ी करते हैं तो खेतीबाड़ी के अंदर शरीयत क्या तालीम देती है, आप जिंदगी के अंदर जो भी काम करना चाहे तो वहाँ शरीयत को मुकदम रखें कि शरीयत यहाँ क्या तालीम देती है, और उलमा की सोहबत में रहा जाए। वक्त कम इसलिए जल्दी जल्दी इसको निपटा रहा हूँ। नंबर दो पर हजरत ने लिखा है कि नमाज का अहतमाम किया जाए, रमजान के बाद भी अगर नमाज का अहतमाम करोगे तो अल्लाह ताला और नेकी की आपको तौफीक देता रहेगा। और नंबर तीन पर हजरत ने लिखा के दिन रात तौबा का इंतमाम किया जाए और इस्तिगफार किया जाए, कसरत से तौबा और इस्तिगफार का इंतमाम किया जाए। और इसके बाद हजरत ने लिखा है कि चौथी चीज़ ये है कि मुराकबे का इंतमाम किया जाए। मुराकबा कहते हैं कि रात को सोते वक्त या दिन में किसी भी वक्त
अपनी गर्दन को झुकाकर इस बात का ख्याल ले डाला जावे कि मेरा रब मुझे देख रहा है। कुरान की एक आयत है, अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, क्या इंसान ये जानता नहीं है कि उसका रब उसको हर वक्त देखता है। तो इसका मुराकबा किया जावे दिल के अंदर कि मेरा रब मुझे देख रहा है। तो ये चार ऐसी नेकी के काम हुए कि जिसके करने से इंसान को और नेकी के काम की तौफीक मिलती है। उसके अंदर एक पांचवा काम ये है कि कम बोलना और कम लोगों से मिलना। रमजान के चले जाने के बाद इंसान लोगों से कम बातें करे, किल्लत कलाम, ज्यादा बोल बोल करना ये इंसान के ईमान को खराब कर देता है, इंसान के अमाल को खराब कर देता है। और ज्यादा लोगों से ताल्लुक रखने से इंसान के अंदर नेकी के करने का जज्बा और नेकी के करने की ख्वाहिश ये कम हो जाती है। इसलिए पांच ऐसे काम हुए कि जिसके करने से इंसान की जिंदगी रमजान के बाद भी नेक लोगों जैसी जिंदगी बनी रहेगी। और छह ऐसे गुनाह हैं कि जिनसे इंसान रमजान के बाद भी बचेगा तो रमजान के बाद अल्लाह ताला उसको नेक लोगों में शामिल कर देंगे और गुनाहों से बचना उसके लिए आसान हो जाएगा। जिसमें से सबसे पहला है गीबत, अपने आप को रमजान के बाद भी गीबत से बचाया जाए। इसलिए हजरत शेख नवर अल्लाह उमर कदम फरमाया करते थे कि गीबत करने वाला मेरा धोबी है, जो गीबत करता है वो मेरा धोबी है। क्योंकि धोबी का काम ये होता है कि वो कपड़े को साफ करता है और कपड़े में से मेल कुचेल निकालता है। तो जो मेरी गीबत करता है वो मेरे गुनाहों को मिटाता है और मेरे गुनाहों को खत्म कर देता है। इसलिए गीबत करने से पहले सोचना चाहिए, जिसकी गीबत करते हैं उसके लिए तो नेकी नेकी और खैर ही खैर है, और हम गीबत करके उसके गुनाह अपने ऊपर ले लेते हैं, इसलिए गीबत करने से बचना चाहिए। नंबर दो पर हजरत शेख हजरत थानवी अली रहमा ने लिखा कि जुल्म और हक तलफी से बचाया जाए, यानी किसी पर जुल्म न किया जाए, किसी भी तरह का जुल्म। और हक तलफी, माली हक तलफी, जिस्मानी हक तलफी, जुबानी हक तलफी, यानी एक मजदूर आपके वहाँ काम करता है, उसको जितनी उजरत देनी चाहिए उतनी उजरत आप नहीं देते हैं तो ये आप उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं। आपकी बहनों का हक आप नहीं देते हैं तो आप जुल्म करते हैं। आप जुबान से गलत और झूठ बातें बोलते हैं तो ये भी जुल्म है। इसलिए जुल्म से बचा जाए और हक तलफी के कामों से बचा जाए। और नंबर तीन पर हजरत ने लिखा कि अपने आप को बड़ा समझने से बचा जाए, किब्र अपनी जिंदगी से निकाला जाए और दूसरों को हकीम न समझा जाए। इसलिए कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यदखुलुल जन्ना मन कान फी कल्बिही मिसकाल ज़र्रतिन मिनल किब्र। जिस आदमी के दिल में जर्रा के बराबर भी किब्र होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। तो एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल अगर अच्छे कपड़े पहने और अच्छा जूता पहने तो क्या ये भी तकब्बुर और बड़ाई में दाखिल? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ये पाक है पाकीज़गी को पसंद करता है। इन्नल्लाह नज़ीर युहिब्बुन नज़ाहा, अल्लाह ताला खूबसूरत खूबसूरती को पसंद करता है। इसलिए अच्छे कपड़े पहनना और अच्छी घड़ी का इस्तेमाल करना ये कोई तकब्बुर नहीं। हाँ, इंसान अपने आप को दिखलाने के लिए पहनता है, दूसरे को अच्छा लगने के लिए और दूसरे को दिखलाने के लिए पहनता नहीं, बल्कि बाद बुजुर्गों ने तो यहाँ तक लिखा है, अगर इंसान अच्छे कपड़े पहने और ये नियत रखे कि मेरे अच्छे कपड़े को देखकर दूसरा आदमी खुश होगा तो उस पर भी उसको सवाब मिलता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल फिर तकब्बुर क्या? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तकब्बुर गमतुन्नास गमतुल्हक, हक बात का इनकार करना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तकब्बुर ये है कि हक बात का इनकार करना और दूसरे को हकारत की निगाह से देखना, ये असल में क्या है? तकब्बुर। इसलिए कभी अपने आप को बड़ा न समझा जाए और दूसरे को हकीर भी न समझा जाए। और नंबर चार पर अपने आप को गुस्सा से बचाया जाए, हर वक्त गुस्से से अपने आप को बचाया जाए। ये मैं वो गुनाह गिनवा रहा हूँ कि इन गुनाह के कामों से अगर इंसान बच जाएगा तो
और गुनाह के कामों से भी इंसान बच जाएगा। नंबर 5 पर गैर महरम औरतों से ताल्लुक को कम किया जाए, किसी भी गैर महरम औरत से बात न की जाए। और नंबर 6 पर हराम गिजा से अपने आप को बचाया जाए। ये वो गुनाह हुए कि अगर इंसान अपने आप को इनसे बचाएगा तो और गुनाह के कामों से अल्लाह उसको बचा लेगा। तो रमज़ान के बाद की ज़िंदगी को अगर रमज़ान जैसा रखना हो तो इन नेकी के कामों को करना पड़ेगा और इन गुनाहों के काम से अपने आप को बचाना पड़ेगा। दूसरी बात ये है कि ये अब 2-3 दिन बाकी रह गए हैं, इसके अंदर एक मसला आता है सदकतुल फित्र का, कि सदकतुल फित्र अदा किया जाए। वो तमाम के तमाम लोग जिनके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है वो तो सदकतुल फित्र निकालेंगे, उन पर सदकतुल फित्र वाजिब है। उन पर वाजिब है तो उनकी नाबालिग औलाद की तरफ से भी सदकतुल फित्र अदा किया जाए। अगर कोई बाप मालदार है और अपनी नाबालिग औलाद की तरफ से सदकतुल फित्र नहीं निकालता है तो बालिग हो जाने के बाद उस बच्चे पर वाजिब है कि अपनी नाबालिगी के ज़माने का सदकतुल फित्र निकाले। इसलिए एक वली और बाप के लिए ज़रूरी है कि अपने नाबालिग बच्चों का भी सदकतुल फित्र निकाले और अपना भी सदकतुल फित्र निकाले। ये सदकतुल फित्र क्यों निकाला जाता है तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि लोगों माल की ज़कात हुआ करती है, रोज़े की भी ज़कात, रोज़े की ज़कात यह है कि सदकतुल फित्र अदा किया जाए। और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि सदकतुल फित्र अदा करने में दो बड़े बड़े फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये है कि रोज़े की हालत में कोई माई का लाल ऐसा नहीं होगा कि उसे फजूल बात न हुई हो, उसे गुनाह के काम न हुए हो, उसे बेहुदा बातें न हुई हो। तो रोज़े की हालत में जितने फजूल काम, जितने बेहुदा काम, जितने गुनाह सगीरा हुए होंगे, सदकतुल फित्र अदा करने की बदौलत अल्लाह ताला उस फजूल काम को मिटा देते हैं, आपके उस रोज़े को पाक और साफ कर देते हैं और अल्लाह ताला आपके उस रोज़े को कबूल कर लेते हैं। और एक रिवायत में तो यहाँ तक आता है कि जब आदमी सदकतुल फित्र को अदा नहीं करता वहाँ तक उसका रोज़ा ये आसमान और ज़मीन के दरमियान मुअल्लक रहता है, न आसमान पर जाता है न ज़मीन पर आता है, बल्कि आसमान और ज़मीन के दरमियान में रहता है। अगर वो सदकतुल फित्र अदा करेगा तो फिर उसका रोज़ा ये कबूल हो जाएगा। और इसका दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि सदकतुल फित्र अदा करने के नतीजे में तो अमतन लिल मसाकीन, मसाकीन के लिए खाने पीने का निज़ाम हो जाएगा। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सदकतुल फित्र इतना अदा करो कि उगनुहुम अनि सवाल फी हाज़ल यौम, कि ईद के दिन फ़कीरों, मिस्कीनों, हाजतमंदों को मांगने से बेनियाज कर दो, वो लोग आपकी ईदगाह के अंदर मांगने के लिए ना आए, इतना उनको दे दो कि वो लोग जिस तरीके से आप खुशी खुशी ईद मनाते इस तरीके से वो लोग भी बगैर मांगे खुशी खुशी ईद मना सके। इसलिए बाज़ कहा ने तो यहाँ तक लिखा है कि सदकतुल फित्र का इतना बड़ा फ़ायदा है कि अगर जिन लोगों पर सदकतुल फित्र वाजिब न हो वो लोग भी अदा कर दे। क्यों? इसलिए कि इसका फ़ायदा तो देखो कि आपका रोज़ा कबूल हो जाता है, आपका रोज़ा, तो कौन है जो ये ना चाहता हो कि मेरा रोज़ा कबूल ना हो, 60-70 रुपये अदा कर दे और उसका रोज़ा कबूल हो जाए। इसलिए जिन लोगों पर वाजिब न है वो लोग भी अदा कर, लेकिन उन पर वाजिब नहीं, ये एक मशूरा है। वरना आप फिर किसी और मुफ्ती से पूछेंगे कि मुफ्ती साहब ऐसा कह रहे हैं कि जिन पर वाजिब नहीं वो भी अदा करें, तो फिर वो मेरा गिरेबान पकड़ेंगे आप कहाँ से लाए। इसलिए मशवरा देता हूँ कि जिन पर वाजिब नहीं है वो लोग भी अदा कर दें, तो हो सकता है कि अल्लाह ताला के उनका रोज़ा भी क्या हो जाए, कबूल हो जाए। वकील बिन जर्रा फरमाते हैं कि अगर जिस तरीके से आदमी नमाज पढ़ता है तो नमाज के अंदर वाजिबात छूट जाए तो उसकी तलाफी के लिए फुकहा ने लिखा है कि सज्दे सहव अदा कर ले तो उसका वाजिब अदा हो जाएगा, उसके वाजिब की कमी कोताही पूर हो जाएगी। तो रमज़ान के अंदर रोज़ों में कमी कोताही हुई होगी तो सदकतुल फित्र अदा करेंगे तो सदकतुल फित्र की अदायगी से आपके रोज़े में कमी कोताही को अल्लाह ताला दूर कर देंगे। फिके हनफी की एक मशहूर किताब जिसका नाम है मजमाउल अनहुर हाशियतुत तख्तावी, उस किताब में फुकहा ने लिखा है कि सदकतुल फित्र अदा करने से 3 चीज़ें मिलती हैं। पहली चीज़ तो ये मिलती है कबूल सौम, उसका रोज़ा कबूल हो जाता है। दूसरी चीज़ ये मिलती है कि अल्लाह ताला उसको कामयाबियाँ अता फरमाते हैं। और तीसरी चीज़ उसको ये मिलती है कि अल्लाह ताला घमरातुल मौत और सकरातुल मौत, मौत की सख्ती से उसको बचा लेते हैं।
और सहूलत के साथ और आसानी के साथ उसकी मौत आती है। ये इतने ज़्यादा फवाइद हैं सदकतुल फितर अदा करने के, इसलिए रमज़ान से पहले सदकतुल फितर अदा कर दिया जाए। वैसे सदकतुल फितर के वाजिब होने का वक्त तो ये है कि ईद की नमाज से पहले उसको अदा कर दिया जाए तो आपको बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। लेकिन हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की आदत ये थी कि वो ईद के आने के दो तीन दिन पहले सदकतुल फितर को अदा किया करते थे। इसलिए ईद के दो तीन दिन पहले अगर आप सदकतुल फितर अदा कर देंगे तो आपका सदकतुल फितर कबूल हो जाएगा। अब सदकतुल फितर कितना देना है तो शरीयत के अंदर चार चीज़ें आई हैं जिसको अशियाए मनसूसा कहा जाता है। नंबर एक जौ, नंबर दो खजूर, नंबर तीन किशमिश और नंबर चार गंदुम। जौ, खजूर और किशमिश ये तीन चीज़ें ऐसी हैं कि उसमें से एक सा अदा किया जाएगा। एक सा कहते हैं 3 किलो 150 ग्राम को। 3 किलो 150 ग्राम खजूर दे दे या 3 किलो 150 ग्राम किशमिश यानी ये मुनक्का और जो द्राक्ष आती है वो सूखी हुई उसको किशमिश कहा जाता है ये अदा कर दे, या 3 किलो 150 ग्राम जौ को अदा करे। वैसे जो लोग ज़्यादा मालदार हैं अल्लाह ताला ने माली फरावानी अता फरमाई उन लोगों के लिए तो मुनासिब ये है कि वो जौ में से अदा करें या किशमिश में से अदा करें या खजूर में से अदा करें। अब जो लोग माली एतबार से कम हैसियत के लोग हैं उनके लिए गंदुम है कि वो गंदुम में से निस्फ सा अदा करें। अब निस्फ सा कितना होता है तो निस्फ सा 1 किलो 574 ग्राम 640 मिलीग्राम जिसको आसानी के अंदर कह दीजिए 2.25 किलो गेहूं। 2.25 किलो गेहूं आप अदा कर देंगे तो आपका सदकतुल फितर अदा हो जाएगा। लेकिन इस सिलसिले में आजकल जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने बसरा में गए थे तो बसरा में जब पहुंचे तो उस वक्त बसरा में देखा कि गेहूं का रेट और गेहूं की कीमत बहुत कम हो गई है। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने लोगों को कहा कि लोगों अब गेहूं की कीमत कम हो गई जैसे हमारे ज़माने में गेहूं की कीमत कम है क्योंकि गेहूं की पैदावार यहाँ ज़्यादा होती है और अल्लाह के रसूल के ज़माने में मदीनतुल मुनव्वरा में गेहूं की पैदावार बहुत कम होती थी इसलिए अल्लाह के रसूल ने निस्फ सा रखा और खजूर की पैदावार ज़्यादा होती थी इसलिए अल्लाह के रसूल ने एक सा रखा। लेकिन अब मामला तब्दील हो चुका है हमारे यहाँ खजूर कम होते हैं और गेहूँ ज़्यादा होता है इसलिए हमें गेहूँ के अंदर से एक सा अदा करना चाहिए और एक सा 3 किलो और 150 ग्राम को कहा जाता है लेकिन एहतियातन 3.25 किलो अदा कर दिया जाए। ये है सदकतुल फितर की तफसीर के सदकतुल फितर भी अदा किया जाए। और आखिर में एक बात ये अर्ज करनी है कि रमज़ानुल मुबारक जब ख़त्म होता है जैसे ही ईद का चांद नज़र आता है तो ईद का चांद नज़र आ जाने के बाद जो रात होती है उस रात को शरीयत के अंदर लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। लैलतुल जायज़ा यानी इनाम की रात। इनाम की रात उसके बारे में हजरत अबू उमामा बाहिनी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मन क़ामा लैलतैल ईदैन मुहतसिबन लम यमुत क़ल्बुहु यौम तमूतुल क़ुलूब। जो शख्स ईदुल फितर की रात को इबादत करता है और ईदुल फितर की रात ये ईद का चांद देखने के बाद जो रात आती है वो ऐसा नहीं कि ईद जिस दिन सुबह को नमाज पढ़ते हैं उसकी रात नहीं बल्कि जब आप चांद देखें और वो चांद की जो रात होती है उसको ईद उल फितर की रात कहा जाता है क्योंकि शरीयत के अंदर हमारी शरीयत के अंदर रात पहले आती है दिन बाद में आता है। दिन पहले नहीं आता पहले रात आएगी फिर दिन आएगा इसलिए हजरत अबू उमामा बाहिरी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो शख्स दो रातों में इबादत कर लेगा कल कयामत के दिन उसका दिल मुर्दा नहीं होगा। एक ईद उल फितर की रात और एक ईद उल अजहा की रात। हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं 5 रातें ऐसी हैं अगर कोई आदमी उसमें अल्लाह के लिए इबादत कर लेता है तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। उसमें से एक रात ईद उल फितर की रात है कि ईद उल फितर की रात में अगर इंसान इबादत करता है तो उसके लिए जन्नत वाजिब और दूसरी ईद उल अजहा की रात, तीसरी 8वीं ज़िलहिज्जा की रात और चौथी 9वीं ज़िलहिज्जा की रात और 5वीं ईद उल अजहा की रात। ये 5 रातें ऐसी हैं अगर इंसान इसमें इबादत कर ले तो इबादत करने वाले के लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। इबादत का मतलब ये नहीं है कि पूरी रात आप
عبادت ہی میں نماز ہی میں لگے رہے ہیں بلکہ عبادت کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ آپ گناہوں سے بچے تو یہ بھی عبادت ہے اس لیے کہ مسلم شریف کی روایت میں آتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی نے عشاء کی نماز با جماعت پڑھ لی تو اس نے آدھی رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کی اور جس آدمی نے فجر کی نماز با جماعت پڑھ لی تو اس نے پوری رات عبادت کر لی آدھی اور آدھی پوری رات ہو گئی تو گویا اگر عید کی رات میں اگر آپ سے عبادت نہیں ہو سکتی ہے تو آپ گناہوں سے بچیں بازاروں کے اندر خانوں کا چکر ہاں ضرورت ہو تو آپ جا سکتے ہیں اسے کوئی منع نہیں کرتا لیکن خامخا بازاروں کا چکر لگانا اور رمضان میں کی جانے والی عبادتوں کو ضائع کر دینا یہ ایک مومن کا شیوا نہیں ہے اس لیے رمضان کی راتوں کے اندر اتنا کام کر لیں کہ عشاء کی نماز با جماعت پڑھے اخیر کے اندر عید کی رات میں با جماعت پڑھے اور فجر کی نماز با جماعت پڑھے تو پوری رات آپ عبادت کرنے والے میں لکھے جائیں گے اس لیے میں نے خطبے کے اندر جو قرآن کی آیت پڑھی وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا اس کے بارے میں مختصراً عرض کر دوں مکہ میں ایک عورت تھی وہ عورت پاگل اور مجنون تھی ایسی پاگل اور مجنون عورت تھی کہ اس کی عادت یہ بنتی تھی کہ کسی بھی آنے جانے والے آدمی کو گالی دیا کرتی تھی کسی کو پتھر پھینکتی تو کسی کو برا بھلا کہتی گھر والے اس عورت کو دیکھ کر پریشان ہو گئے تھے یہ یا تو مر جاوے یا کہیں اور چلی جاوے تو ہماری جان چھوٹے تو اس عورت کی عادت یہ تھی کہ گھر کے اندر اس نے ایک چرخا دیکھ لیا آپ نے گاندھی جی کا چرخا سنا ہوگا گاندھی جی کے پاس چرخا تھا تو گویا اس زمانے میں چرخا تھا تو چرخے کے اندر وہ عورت روئی کو ڈالتی تھی اور روئی کو ڈال ڈال کر دھاگا بناتی تھی دورا اور دھاگا بناتی صبح سے لے کر شام تک محنت کر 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 کے اچھا خاصا دھاگا بڑے سے بڑا بنا لیتی پھر شام ہوتی تھی تو دھاگے کو توڑ دیتی تھی پھر سے روئی اس کو بنا دیتی تھی تو مکہ کے اندر یہ عورت اس بات میں مشہور ہو گئی تھی یہ پاگل اور مجنون عورت ہے اپنی کرائی ہوئی محنت اپنی پوری محنت کے اوپر رات کو پانی پھیر دیتی اپنا کیا کرایا کام اس کے اوپر رات آتا ہے تو اس کے اوپر کیا کر لیتی ہے پانی ڈال دیتی ہے اس کام کو ختم کر دیتی ہے تو مکہ کے اندر اس عورت کو کہا جاتا تھا خرقہ مجنون پاگل عورت اور مکہ کے اندر یہ عورت مشہور ہو گئی تھی اور ضرب المثل بن گئی تھی کوئی بھی اگر آدمی اچھا خاصا کام کرنے کے بعد اس کو بگاڑ دیتا تو اس کو کہتے تھے کہ یہ خرقہ نامی عورت کی طرح یہ بھی کام کرتا ہے تو میرا اور آپ کا حال ایسا نہ ہو کہ رمضان جانے کے بعد گناہوں کے اندر اور رمضان عید کی رات ہی میں اتنے گناہ کیے کہ پورے کے پورے رمضان کی نیکیوں کو ہم نے ختم کر دیا تو ہم بھی مکہ کی اس عورت کی طرح ہو جائیں گے پاگل عورت کی طرح پورے رمضان میں محنت کی اور عید کی رات آئی تو گناہوں کے اندر اتنا ملوث ہو گیا کہ ساری کری کرائی نیکیوں پر پانی پھیر دیا اس لیے ہمارا ایسا حال نہ ہو اللہ تعالیٰ سے اس کی پناہ مانگنی چاہیے اس لیے تین کام کرنے ہیں رمضان کے بعد اپنے آپ کو نیکیوں کے کام میں بڑھایا جاوے گناہوں کے کاموں سے بچایا جاوے صدقۃ الفطر کا اہتمام کیا جاوے اور عید کی رات کے اندر اپنے آپ کو عبادت میں لگایا جاوے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.